ये इंटेक्स का है, खोल करके तो इसमें जो आवाज़ है इसमें स्पीकर में शॉर्ट हो गया है, यही कारण से स्पीकर जो है खराब हो गया है, आवाज़ फट रहा है स्पीकर से। और ये स्पीकर लाए नया खरीद के और इसमें लगा के दिखाने वाले हैं, लगाते हैं। तो इसमें जो है हम सोल्डरिंग कर रहे हैं। ये हमारा सोल्डरिंग हो गया है।